युवा छात्रों के साथ, हमारे बच्चों के साथ राज्य की सरकार जो उत्तर दिखा रही है, तो आने वाले भविष्य के साथ इस प्रकार का काम करेगा, नहीं काम करे, सरकार से मुक्ति दे। और आज के दिन बहुत बड़े कुछ करते हुए इस विद्यालय को वाहन बदलावों में व्यवस्था के कारण फंड देख नहीं पाया है, तो राज्य में मिलना है, लेकिन मैं संस्थाओं को समय निकाल करके इस वाहन का, इस विद्यालय के वाहन देने का काम करूँगा, फंड देने का काम करूँगा। पिछला ही बार बोला था, लेकिन फंड आने के बाद व्यवस्था बड़ी है।